देखो, जिसके मुंह पर जबान पर हमेशा जय गुरुदेव नाम रहता है, जो अंदर अंदर जय गुरुदेव नाम बोलता रहता है, अंदर अंदर ध्वनि बोलता रहता है, वो मुसीबत के वक्त भी जय गुरुदेव बोलता है, मरते समय भी जय गुरुदेव बोलता है। बहुत से लोग कहते हैं एक्सीडेंट हो गया, सत्संगी था, गुलाबी भी पहने हुए था, जो आपने कहा कि रक्षा हो जाती है गुलाबी की, तो गुलाबी रुमाल रखे हुए था, गुलाबी ने क्यों नहीं फायदा किया? अरे तो जो असली चीज़ थी उसी को भूल गया, असली चीज़ को भूल गया। असली चीज़ जय गुरुदेव नाम जो मुँह से नहीं निकलने का था, जो मुँह से निकलना था वही नहीं निकला, तब ताको काल घसीटी है। जो वचनों से अलग हो जाता है, जो आदेश से अलग हो जाता है, ताको काल घसीटी है, बचा सके नहीं कोई, फिर वो काल के गाल में चला जाता है।